दोस्तों ये देख रहे हैं एचपी का लैपटॉप, इसका बैटरी है तो इसे चेंज करना है। तो बैटरी का देखिए 3 आपका स्क्रू लगा हुआ रहता है, तीनों स्क्रू हम खोल चुके हैं। इधर में 2 लॉक होता है, तो 2 लॉक को हटाएंगे और ऐसे करके ऊपर करके तरफ पुश करेंगे और फिर उधर लॉक को नीचे की तरफ टान लेंगे तो बैटरी हमारा ऐसे निकल जाएगा। एचपी का लैपटॉप का बैटरी है और ये ख़राब हो चुका है, बैकअप नहीं दे रहा है। तो नया बैटरी इसके लाए हैं और नया बैटरी हम लगाएंगे। तो पुराना बैटरी को हम यहाँ पे रख देते हैं और देखिए इस जगह में ही नया बैटरी को हमें फिर से लगा देना है। तो हमारा लैपटॉप ठीक हो जाएगा फिर से जैसे था पहले।